इस मुल्क की आबादी का तकरीबन उनचास फीसद हिस्सा खुतिन पर मुश्तम है लेकिन क्या आप जानते हैं की पाकिस्तान की मीशत में इनकी शिरकत इसके निस्फ से भी कम है तो नौकरी के जो मौके हैं वो कम है जो छुपे हैं ख़ीन की अफराधी में कम शिरकत सिर्फ एक सिंफी मसला नहीं बल्कि एक मुआशी नुकसान भी है अगर कहीं चांसेस मिल जाए तो उनको उस सैलरी पैकेज इनके बहुत कम है जिसकी वजह से वो सोचते हैं कि बैठ ज़्यादा की कदमत पसंद माशरतीवते खुतिन के काम पर जाने की मुखालफत करती हैं और फिर उस रिवायती सोच से तो हम सभी वाकफ़ हैं कि औरत को सिर्फ घर तक महदूद रहना चाहिए जो कि यकीनन एक गलत तस्वुर है क्योंकि अगर आधी आबादी मुल्क लेबर फोर्स का हिस्सा नहीं बनेगी तो मैशत का पहिया कैसे चलेगा अगर हम अब निकलेंगे पढ़ेंगे और आगे और सबको तालीम याफ्ता भी कर सकते हैं टीचिंग करके कम्प्यूटरिंग करके एआई जनरेशन इतनी टेक्नोलॉजीज आ गई हैं कंप्यूटर के जरिए तो हम अपग्रेड कर सकते हैं रोजगार के मौके बहुत ज्यादा मैं हूँ इरफान आफ्ताब और आज की एक्सप्लेनर वीडियो में ये समझने की कोशिश करते हैं की पाकिस्तान में खुतिन की वर्क फोर्स में शमूलियत की सूरत हाल क्या है और इसमें बेहतरी कैसे मुमकिन है आज से 30 बरस कबल पाकिस्तान में खुवान में मुलाजमत की शरह बारह अशारिया पाँच फीसद थी और कई सालों तक इस शरह में कोई मौसर तब्दीली नहीं आ सकी फिर वक्त के साथ साथ जैसे जैसे खुतिन के हकूक के लिए आवाज़ें बुलंद होने लगी तो इस शरह में भी मुसलसल इजाफा होने लगा मगर पिछले कई सालों से एक बार फिर ये शरह जमूत का शिकार हो चुकी है पाकिस्तान में खुवान की लेबर फोर्स में शमूलियत तकरीबन तेईस फीसद है जबकि मर्दों में ये शरह सत्तर फीसद से भी ज्यादा है अगर चंद जनूबी एशियाई ममालिक मुजना करें तो बंग्लादेश छत्तीस फीसद भारत तीस फीसद नेपाल तैतालीस फीसद और अगर एक और मुस्लिम अक्सरती मुल्क जैसे कि मलेशिया की बात करें तो वहाँ ये सूरत हाल ये अक्सर मुख्तलिफ है वहाँ खुवात में मुलाजमत की शरह सैंतीस फीसद है और इसकी वजह बेहतर तालीम और काम की जगहों पर खातन के लिए ज्यादा रवादारी है अब सवाल यह है कि आखिर पाकिस्तान इस मामले में पीछे क्यों रह गया खीन के लिए मसावी हकूक का आगाज रोजगार के मौाक़ से होता है और फिर पाकिस्तान में अक्सर खातन को मामूल के छोटे मोटे कामों के लिए गली मोहल्ले पब्लिक ट्रांसपोर्ट और काम की जगहों पर हरासानी का सामना करना पड़ता है इसके अलावा खुतिन को जॉब मार्केट में शामिल होने से रोकने वाली एक और बड़ी रुकावट है की कमी। अगर एक खुत या एक औरत या एक लड़की अगर वो नहीं पढ़ेगी अपग्रेड नहीं होगी ना वो अपने आप इर्द गिर्द के लोगों को तालीम दे सकती है ना वो खुद निकल सकती है रोज़गार के लिए बस पेरेंट्स होते हैं वो औरतों को घर से बाहर निकलने की इजाज़त नहीं देते कि वो मेट्रिक के बाद तलीम हासिल कर सकें जिसकी वजह से और्तों, और्तों को जो नौकरियाँ वो नहीं मिल रही सबसे ज़्यादा उनको अपनी एजुकेशन की तरह तो देनी चाहिए ठीक है ज़्यादा से ज़्यादा आप वो एजुकेशन लें जिससे आप आगे मार्केट में जाके उसका कोई फायदा। जरा इस बात पर फोकस करते हैं और ऐसी चंद खुवा की कहानी जानते हैं जिनके लिए तालीम ही बेहतर जिंदगी की कुंजी साबित हुई सोबिया याकूब लाहौर के मुख्तलिफ क्लिनिक्स में बतौर डॉक्टर काम करती है उन्हें ऑनकोलॉजी के शोबे में खास महारा हासिल है वो अपने मरीजों को कैंसर ऐसी लड़ने में मदद देती है I to be a मैं हमेशा से डॉक्टर बनना चाहती exactly थी लेकिन एम बी बी एस में दाखिला लेने और आगे बढ़ने के बाद I मैंने चुना क्योंकि इस शोबे में लोग कम थे और ये एक आम मर्ज है पाकिस्तान में खातन मेडिकल के शोबे में अब भी नस्बतन कम है लेकिन डॉक्टर सोबिया ने अपनी जगह बनाने का हुनर सीख लिया है वो बतौर यूनिवर्सिटी लेक्चरार भी काम करती है और कई बार साथियों ऐसी ज्यादा तालीम याफ्ता है जो उन्हें ताबात का मुकाबला करने में मदद देता है मेरे काम की जगह पर अक्सर मुझे ये मुश्किल पेश आती है कि लोग नहीं चाहते कि मैं उनसे आला मकाम पर हूँ डॉक्टर सोबिया के खानदान की खातन ने कभी भी घर से बाहर काम नहीं किया था और तिब्बी टीम की सरबराही तो बिल्कुल नहीं की थी हमसे पिछली नसल में खुवान घरेलू काम काज करती थी लेकिन अब मुआरा बदल रहा है और इस तब्दीली का असर मेरे खानदान पर भी पड़ा है मेरी बहनें भी अब मुलाजमतें कर रही हैं इस साप का होनहार तालबा का मानना है कि अगर पाकिस्तानी खुतान मकामी लेबर मार्केट में दाखिल होना चाहती हैं तो इसके लिए तालीम कलीदी हैसियत रखती है बुनियादी तौर पर खात में तालीम की कमी ही वो अहम रुकावट है जिसकी वजह से खात रोजगार के शोबे में कम दिखाई देती है डॉक्टर सोबिया ने एक खास स्कूल में तालीम हासिल की जिसने उनके लिए कैरियर के दरवाजे खोल दिए पाकिस्तान में तकरीबन 900 सौ कैर स्कूल ऐसे मखसूस इदारे हैं जो सरकारी और निजी शोबों की शराकत दारी में काम कर रहे हैं यहाँ तालीम उर्दू और अंग्रेजी दोनों जबानों में दी जाती है लड़कियों और लड़कों कोलहदा पढ़ाया जाता है लेकिन बाजार मखलूत क्लासेस भी होती हैं पहले थी कि वो कहते थे कि बच्चियों को आगे नहीं बढ़ना चाहिए पेरेंट्स और यहाँ पे चूंकि हम बच्चियों को इससे आगे उनके फ्यूचर के हवाले से और सेफ्टी के हवाले से बात उनके पेरेंट्स से भी करते हैं और बच्चियों को कि आने वाला दौर जो है वो बॉयज़ और गर्ल्स के फ़र्क का नहीं है हर चीज हर एक को अपना अपना रोल अपनी सोसाइटी में पे करना ही करना है तो इसलिए बच्चियों को आ, ये इस हिसाब से आगे बढ़ने के लिए मोटिवेट ज्यादा किया जाता है केयर इन लड़कियों में से तकरीबन तीस फीसद हाई स्कूल डिप्लोमा हासिल करती हैं यहाँ तालीम मुफ्त फराम की जाती है और स्कूल का निज़ाम मुख्तफ मदारों की सरपरस्ती से चल रहा है इन स्कूलों का मकसद खास तौर पर कम आमदनी वाले घरानों से ताल्लक़ रखने वाले बच्चों की मदद करना है और ये माँ जो अपनी बेटी को यहाँ स्कूल छोड़ने आती हैं इस बात को सराहती हैं कि केयर स्कूल मुफ्त है जबकि दीगर रिलीड स्कूलों में भारी फीस ली जाती है सरकारी स्कूलों का निसाब अक्सर नाकस होता है जो बच्चों की तालीम में रुकावट बनता है पाकिस्तान में नौकरियों के मौाक़ बढ़ाने के लिए हमें जो है ना वो खुतन को आगे लाना पड़ेगा उनकी एजुकेशन पे ज्यादा तोज्जो देनी पड़ेगी और देखें कि जो इतना अफोर्ड नहीं ना कर सकते वो ज़्यादा बच्चियाँ पढ़ती हैं हमें उनकी तरफ फोकस करना चाहिए हमें उन बच्चों को उन, बच्च, उन टैलेंटेड बच्चियों को निकालना चाहिए जो छुपी पड़ी क्योंकि हमारे मुल्क में एक नगीने हैं जो तो छुपे हैं आइए मिलते हैं सीमाजी से जो कि स्कूल की बानी है तालीम ही वाहिद जरिया है जो सबको बराबरी का मौका देती है लेकिन सिर्फ मैारी और मसावी तालीम ही हकीक बराबरी ला सकती है सीमा अजीज ने एक कारोबारी खातून के तौर पर खुद ये साबित किया है कि बराबरी के मौक़े क्या माने रखते हैं अक्सर अवकात खुद खुवान ही दूसरी खवतन के लिए रोल मॉडल और रहनुमा का किरदार अदा करती हैं मसलन मारिया उमर वो एक जामे की फारगुल तहसील हैं और उन्होंने मुताद तरबती कोर्सेज के जरिए खुतिन को ये सलाहियत हासिल करने में मदद की है की वो घरों से ही बतौर आई टी खुद मुख्तार अंदाज में काम कर सके ये तादाद हजारों में है तकरीबन सात से आठ हजार तालबात को हमने तरबियत दी जो मुझे याद है इन दस तवील वर्षों में जब हम ये प्रोग्राम चला रहे थे तो नाजरीन आपने देखा की इन कहानियों से एक बात तो जरूर साबित होती है की तालीम सिर्फ शऊर ही नहीं देती बल्कि खुद एतमादी हनर और फैसला साजी की सलाहियत भी देती है एक तालीम याफ्ता औरत अपने पैरों पर खड़ी हो सकती है अपने खानदान को संवार सकती है और मीशत की तरक्की में एक मजबूत किरदार अदा कर सकती है मगर किस्सा यही खत्म नहीं होता एक और गौरतलब बात यह है कि पाकिस्तान में ज़्यादातर खुवात थल्गार तालीम सेहत ज़रात और हनरमंदी के कामों में मसरूफ़ हैं मगर इनमें से सत्तर फीसद से ज्यादा खातन गैर रस्मी शोबों या इनफॉर्मल सेक्टर्स में काम करती हैं जहाँ ना तो तनख्वाओं की कोई जमानत है न सिक्योरिटी की और ना ही किसी कानूनी तहफ़ की लेकिन दूसरी तरफ अच्छी खबर यह है कि तब्दीली आ रही है तालीम याफ्ता खान न सिर्फ मुलाजमतें हासिल कर रही हैं बल्कि कारोबार फ्री लांसिंग और क़्यादत के शोबों में भी आगे बढ़ रही हैं और ये सफर तभी कामयाब होगा जब हर औरत को तालीम और रोजगार का मौका दिया जाएगा पाकिस्तान की तरक्की भी तभी मुकम्मल होगी जब इसकी खवतान मजबूत खुद मुख्तार और तालीम याफ्ता होंगी इसलिए आवाम और हुक्मरानों को चाहिए कि वो मिलकर खुतिन के लिए तालीम रोज़गार और तहफ़ को यकीनी बनाएं क्योंकि जब औरत काम करेगी तो पाकिस्तान आगे बढ़ेगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा हमें कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपके ख्याल में खुतिन की शिरकत बढ़ाने के लिए सबसे ज़रूरी कदम क्या है अभी के लिए मुझे इरफान आफ्ताब और हमारी पूरी टीम को इजाजत दीजिए बहुत जल्द आपसे अगली वीडियो में मुलाकात होगी